दोस्तों, आपने भी क्या कभी बिना रिंग क्लिप के पिस्टन को ठोका है? नहीं। आज हम वही एक जुगाड़ बताएंगे ताकि हमारे पास अगर रिंग क्लिप ना हो तो भी हम पिस्टन को ठोक सकते हैं रिंग क्लिप के ही जैसा। आइए हम आपको जुगाड़ बताते हैं कुछ। हमारे पास एक है ये लीलैंड का ऑयल फिल्टर। इसी की जुगाड़ से हम रिंग क्लिप बना सकते हैं। आइए करके देखते हैं। हमारे पास एक ब्लैक टेप है, इसको हम चारों तरफ लगा देंगे ताकि हम आसानी से काट सकें इसको। देखिए, एक टेप लग गया, आप दूसरा टेप लगा रहे हैं। देख लीजिए, हम दूसरा भी टेप लगा दिए। एक और टेप लगाएंगे, तीसरा। दोस्तों, एक हम तीसरा टेप लगा दिए। आप इसे ग्राइंडर की मदद से या आरे ब्लेड से इसको काट सकते हैं। एक आप यहाँ से काट लीजिए चारों तरफ, एक आप यहाँ से काट लिए चारों तरफ, और बीच से फाड़ दीजिए उसे के काटने के बाद। दोस्तों, हम इसको काट के लाते हैं क्योंकि हमारे पास ग्राइंडर है बड़ा वाला, उसी से हम काट के इसको लाएंगे। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। दोस्तों, ये हमारा कट गया। कटने के बाद कुछ इस तरह दिखने लगा, देख लीजिए। अब इसको हम ऐसे दबा देंगे। इसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी एक क्लिप की। ये हमारे पास एक क्लिप है, इसको हम इसमें डाल देंगे। ये हमारा रिंग क्लिप बिल्कुल कंप्लीट हो गया। अब हम आपको पिस्टन ठोक के भी दिखाते हैं। हमारे पास एक स्लिप है अशोक लीलैंड गाड़ी का, और एक पास रिंग और पिस्टन भी है। आप इसको देख सकते हैं। बोर में थोड़ा आग लगा लेते हैं। दोस्तों, वीडियो में बने रहे, वीडियो आपको पूरा समझ में आ जाएगी। जिसमें कुछ भी पेचकस उसको डाल सकते हैं। अब अपना पोजीशन भी ले लेते हैं। दोस्तों, इसको अच्छी तरह से बराबर घिस लेना किसी पत्थर उथल पे। तो थोड़ा हम बढ़ा लेते हैं, ज़्यादा छोटा है। 7 की 30 से हम इसको बढ़ा लेंगे। उतना बढ़ाए ना ताकि ये घुल जाए। रिंग हमारी आ गई। अब इसको हम फुल टाइट कर लेंगे।
दोस्तों इसको अब हम निकाल लेंगे बाहर। इसमें हमारे पास एक है रेक्चर, जिसकी मदद से हम इसको ठोक देंगे अंदर। ज़्यादा टाइट, थोड़ा ढीला कर लेना इसको। देखना दोस्तों, बिल्कुल आराम से हमारा पिस्टन बोर के अंदर चला गया। देखिए जुगाड़ ट्रिक बढ़िया है ना। केवल एक फिल्टर से बन गया जुगाड़।